देखिए लेटेस्ट एपिसोड्स बिल्कुल एड फ्री। चाचा जी, लंदन में तो इस समय दिन होगा ना? क्या लेना देना है तुझे इस बात से? तू कानपुर में बैठा है ना, तो बैठ यार आराम से। ये रहते कानपुर में, लेकिन इन्हें उंगलीबाजी करने के लिए लंदन से अमेरिका चाहिए। चलिए, हम कम से कम उंगलीबाजी तो करते हैं, आप तो वो भी नहीं करते। माफ कीजिएगा, जो हम करते हैं ना वो आप नहीं करते। भाई, आप जो कर सकते हैं वो हम कैसे कर सकते हैं? हाँ, हम जो कर सकते हैं वो आप नहीं कर सकते। आप कुछ करने के काबिल ही नहीं है तिवारी जी। जनाब, हम तो वो कर चुके हैं जो करने की आप सोच भी नहीं सकते। आपने जो किया है बहुत ही शर्मनाक किया है। अबे क्या लगा रखा है यार? मैं जो कर सकता हूँ वो तू नहीं कर सकता, तू जो कर सकता है वो मैं नहीं कर सकता। कौन सी अश्लील बातें चल रही हैं यार ये? तिवारी सेठ और विभूति सेठ जहां हो वहां अश्लीलता ना हो, ऐसा कभी हो नहीं सकता। और ऊपर से अश्लीलता को पूरा ग्रंथ बैठो बहु है। किसकी तरफ इशारा तेरा? तुम्हारी तरफ डोकर। माँ साहब, ठंड बहुत हो रही है। माँ साहब, यहाँ तो पूरी की पूरी महफिल जमी हुई है। वैसे आप लोगों के बीच क्या गुफ्तगू चल रही थी? हम लोग भैंस के घी के बारे में बात कर रहे हैं। बात ये कर रहे हैं कि भाई आज से 20 साल पहले 15 रुपए किलो घी था, आज 615 रुपए किलो घी है। हम तो अपने बच्चों को घी खिलाना ही छोड़ दिए। मास्टर साहब, आपको देख के लगता है कि आप जिंदगी में कभी घी के पास से गुजरे ही नहीं है। तुम्हारे अंदर संस्कार नाम का चीज है कि नहीं? नहीं है। नहीं। ये हैं? भाई साहब, मैंने 2-3 दिन से कुछ खाया नहीं है, कुछ खाने को दे दो। कौन निकल रखी है इसकी? बोला खाने भाग ऐसे, भाग चला। नहीं नहीं, ये गैस है, अभी निकल जाएगी। अबे, तेरे से बड़े बड़े भूखड़ यहाँ पड़े हैं। मेरा भूख से कलेजा निकला जा रहा है, कुछ खाने को दे दो। अबे ओए, इन लोगों को देख, इनके पास कलेजा है ही नहीं। चचा बिल्कुल सही कह रहे हैं। पिछली बार जब मैंने अपना एक्सरे कराया तो उसमें कलेजे और नारी थी ना। हाँ यार, मेरे तो गुर्दे का पूरे गायब रहते। मुझ जैसे गरीब का क्यों मजाक उड़ा रहे हो? ऊपर वाले से डरो, कुछ खाने को दे दो, बड़ी भूख लगी है। अबे ओ भिखारी, अभी तुमसे यहाँ बोला गया है ना कि तुमसे बड़े वाले भूखे यहाँ बैठे हैं, फिर भी हमारा वो अपना टाइम बर्बाद करो। निकल, भाग। अबे जा रही है नहीं जा रही, कहीं गुर्दे छीलूं तेरे। चल। बस साहब बने। संस्कार नाम का चीज है क्या? आप बस इतना बताइए कि आपकी नीयत है हमारी पेमेंट वापस करने की, या हम कोर्ट कचहरी का रास्ता अपनाएं? देखिए, इससे पहले भी जिन जिन लोगों ने भी हमारी पेमेंट मारने की कोशिश की है ना, हमने उनकी बहुत अच्छे से बैंड बजाई है। आपको भी 1 हफ्ते का टाइम देते हैं बस। कौन था लड्डू के भैया? अरे वो जौहर अंडर गारमेंट्स वाला है ना, वो तरण जौहर। अरे हमारी पेमेंट देने का नाम ही नहीं ले रहा है। कम से कम 20 बार अल्टीमेटम दे चुके हैं हम उस कमबख्त को, लेकिन हमारी धमकी का कोई असर ही नहीं हो रहा उस पर। लड्डू की भैया, लड्डू की भैया। हाँ कहो। लड्डू की भैया। हे भगवान, अब कह भी दो, क्या कहना चाह रही हो? हम क्या बोल रहे हैं, है ना, आप हमारे साथ वो पीली दरगाह पर चलिए। पीली दरगाह? अब हम पीली दरगाह पर काय ले जाना चाह रही हो भाई? हाय दिया, आपको नहीं पता वो पीली दरगाह का चमत्कार? आपको पता है वहाँ जो भी अब पूरी श्रद्धा के साथ चादर चढ़ाता है ना, वो का हर मनोकामना पूरा होता है। अच्छा, तुम अब तक कितनी चादर चढ़ा चुकी हो? हम
तो बहुत ही बार चढ़ा चुके हैं। तो कौन मनोकामना पूरी हुई तुम्हारी? हाँ तो फिर बहुत सारी, जितना भी बार जो भी मांगे हैं सब पूरा हुआ है। एक बार जब हम चादर चढ़ाए रहे ना, तो हम बाबा से दुआ किए रहे कि आपके खर्राटे बंद कर दें। खर्राटे? हाँ। तो कब बंद हुए? हाँ ना, अगले दिन आप खर्राटे ना ही लिए। हम तो अभी भी खर्राटे लेते हैं। हाँ भाई, तो जब आपके खर्राटे बंद हुए ना, उसके बाद हमको समझ में आया कि हमको आपके खर्राटों का इतना आदत पड़ गया है, इतना आदत पड़ गया है कि आपके खर्राटे सुने बगैर हमको नींद ना ही आता है। तो फिर हम अगले दिन फिर चादर लेके गए बाबा जी की दरगाह पर और फिर उनसे दुआ किए रहे कि आपके खर्राटों को फिर से स्ट्रेट कर दे। स्ट्रेट नहीं, स्टार्ट होता है पगली, स्टार्ट। ऐसे ही पकड़े हैं। तो वो फिर से शुरू कर दिए। तो फिर चलिए। कहाँ चलिए? अभी तो बोले रहे ना, पीली दरगाह पर चलिए। अरे पगली, हमें दरगाह पे जाने का कोनो शौक नहीं है। अगर तुम्हारी श्रद्धा इतनी जोर मार रही है तो तुम चली जाओ, या फिर अम्मा को ले जाओ, अम्मा को। आपको पता है ना अम्मा जी बिजी हैं। अरे तो भूरी को ले जाओ। कुछ भी बात करते हैं, उनको अभी चौथा बच्चा हुआ है, वो कैसे जाएगी वहाँ? तो फिर हम नहीं जा पाएंगे, समझ गई? जाओ। तो फिर कौन ले जाएगा? अरे अरे, हमेशा ही मना कर देते हैं। हाँ मीनल, तू चल रही है ना एग्जीबिशन में? अरे क्यों? अरे तू अनुराग को बोल देना कि आज के बजाय कल चला जाए। What यार, you always do this. अच्छा चल ठीक है। अच्छा लिसन, मैं वहां से तुझे वीडियो कॉल करूंगी, हाँ, रिसीव करना। बाय। मीनल थी ना, मीनल है ना? हाँ, एक नंबर की ना पागल औरत है। कल तक कह रही थी कि एग्जीबिशन में जाना है और आज मना कर दिया। यार कुछ काम पड़ गया होगा, बिजी औरत है भाई तुम्हारी फ्रेंड। शी इज अ वेरी एंटरप्राइजिंग वूमन। विभू, बेबी अभी नहीं, आई एम टू टायर्ड। दिन में लिटिल। अरे वो नहीं यार, तुम चलो ना मेरे साथ ट्रेड एग्जीबिशन में। मैं चलूं? अरे मैं क्या करूंगा वहां जाके यार, मेरे लिए यूजलेस है यार, मेरे मतलब की नहीं है यार वो सब। I mean, मैं क्या करूंगा जाके वहां पे यार? कबड्डी खेल लेना। कबड्डी आई डोंट लाइक बिकॉज़ अ वेरी फिजिकल गेम। तो पिंग पोंग खेल लेना। पिंग पोंग नॉट अ बैड आइडिया। शट अप यार, इट्स अ ट्रेड एग्जीबिशन। वहां चलोगे तो कुछ ना कुछ काम की चीजें दिख ही जाएंगी। और नेक्स्ट ईयर मुझे भी ना इस एग्जीबिशन में अपनी ग्रूमिंग क्लासेस के प्रेजेंटेशन करनी है। तुम तो जरूर जाओ यार, तुम्हारे लिए बहुत जरूरी। तुम निकल लो। तुम क्यों नहीं जाओगे? हाँ यार मेरे वहां पे किसी काम की चीज नहीं, कोई मतलब की चीज नहीं है, ऐसे ही खामखा घूमता रहूं वहां पे यार। तुम बिना गए बिना देखे कैसे डिसाइड कर सकते हो कोई कुछ काम का नहीं? यार मैंने बहुत बार देखी है एग्जीबिशन यार, बहुत बार देखी है, और सब जगह इसी ऑल टाइप से यार। तुम फिर चलोगे? इज अ रिक्वेस्ट और एन ऑर्डर? अरे यार इसके पीछे पीछे पूरे मेले में कौन घूमेगा यार? इससे बेहतर होगा कि भाभी जी के साथ गुफ्तगू की कोई वजह ढूंढी जाए। Okay, I got it. It's a humble request. मैंने कहा हेलो भाभी जी। हाँ हेलो भरभूति जी। भाभी जी क्या बात है? खामोश नजर, खामोश जुबान, खामोश फिजा, खामोश अदा। क्या बोले? अरे भाभी जी आप इतनी खामोश क्यों हैं? क्या बोले हम? जाने दीजिए भरभूति जी। नहीं भाभी जी जाने नहीं दूंगा, बताना पड़ेगा आपको। दाल गल गई।
लेकिन काहे काहे जानना चाहते हैं आप और अपना भी मूड खराब करना चाहते हैं जान। भाभी जी, आपको लड्डू के भैया की कसम, आपको बताना पड़ेगा बात क्या है। यू हैव टू टेल मी कि बात क्या है। आइए हम बताते हैं कि दरअसल इनकी समस्या क्या है। क्या समस्या है इनकी? समस्या ये है कि इन्हें पीली दरगाह पे जाना है। अंगूरी जी, आप भी इन सब चीजों पे बिलीव करती हैं? अनीता जी, आप भी एक बार जाएंगी ना तो विश्वास करने लगेंगी। वो पीली दरगाह वाले बाबा जी ना बहुत ही चमत्कारी हैं। अच्छा, मतलब जो मांगो वो मिल जाता है, ऐसा है? हाँ, मन का सारा मुरादे पूरा होता है। अच्छा, तो आप एक काम करिए, विभू को लेकर चले जाइए। यस। देखते हैं इसको जॉब मिल जाती है कि नहीं। श्योर, यस यस भाभी जी, यस यस। एक मिनट, अगर आप हमारी बीवी के साथ जाएंगे तो भाभी जी को जो एग्जीबिशन में जाना उसका क्या होगा? ये तो बेचारी अकेली पड़ जाएंगी ना। अरे नहीं तिवारी जी, इट्स ओके, मैं अकेले जा सकती हूँ, डोंट वरी। जब भाभी जी को लेके मैं पीली दरगाह जा सकता हूँ तो आप अन्नू को लेके एग्जीबिशन देखने नहीं जा सकते क्या? अरे नहीं, बिल्कुल काहे नहीं जा सकते, बिल्कुल जा सकते हैं। रियली? तो फिर अच्छा है, अगर आप फ्री हैं तो आप मेरे साथ ना एग्जीबिशन देखने चलिए। भाभी जी, आपकी आज्ञा सर आंखों पर। और सुनिए जी, तो अपनी चोंच जो है ना बंद रखिएगा, नहीं तो पका देंगे आप अन्नू को। देखिए, यही बात लानत में लपेट कर हम आपके मुंह पे मारते हैं। आप भी अंगूरी को ज्यादा पकाइएगा मत। शट अप। दिख दिख। ओ मकोड़े सुन, स्पेशल से चाट बना दे, मसालेदार चटपटी वाली, 2 प्लेट। जेब में पैसे हैं? अबे अबे तूने हमें क्या भिखारी समझ रखा है? और यार सुन, हाँ? भिखारी से याद आओ यार, मैंने एक सपना देखो, वहां में ना तू भीख मांग रहा है। क्या बात कर रही है भैया? कसम खा के कह रही हूँ, यही सपना मैंने देखा कि तू भीख मांग रहा है ना। तू भीख मांग रहा हो यार? देखा, मैंने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि सपने में अगर अपने आप को भीख मांगता देखो तो वो हकीकत में बहुत अमीर आदमी बनता है। इसका मतलब ये है मेरी जान कि हम दोनों अमीर आदमी बनने वाले। ये लो चाट। देख, चाट आ गई, इसका मतलब है कि हम दोनों अमीर बनने वाले हैं यार। मैं तो भगवान से ये दुआ करूंगी कि तुम दोनों जल्दी से जल्दी ना अमीर बन जाओ। मूसा, तुम चिंता बिल्कुल मत करो, मैं तुम्हें अमीर बनकर दिखाऊंगा। मुझे अमीर बन के बाद में दिखाना, पहले खुद को मेरे डैडी को दिखा दो। मतलब रूसा, आपके डैडी आ रहे हैं? इतना खुश होने की जरूरत नहीं है, मेरी शादी के चक्कर में आ रहे हैं मेरे डैडी। अरे कमाल हो तुम दोनों, अब एकदम से सैड हो गए। चीयर अप गाइस, मैंने तुम दोनों का एप्लीकेशन मेरे डैडी के सामने लगा दिया है। तुम दोनों की मैंने बढ़ चढ़कर अच्छे से तारीफ कर दी है। अब बस तुम्हें मेरे डैडी के सामने आना होगा। तुम दोनों ना सूट बूट पहन के एकदम टिच होके पहले ठीक से मेरे डैडी के सामने खड़े होकर दिखा देना, फिर बात करना। भाभी जी, आप स्कूटी पे ना आप आराम से मुझे पकड़ के बैठिएगा तो गिरेंगे नहीं आप। हाँ, वही तो हम आपको बोलने वाले थे। काहे कि आप आते टाइम ना पता नहीं कौन से रास्ते से लाए थे, वहाँ कितने धचके लगे हमको। उबड़ खाबड़ रास्ता था वो, अब दूसरे वाले रास्ते से चलिएगा। भाभी जी, मेरा बस चले तो मैं आपको अपनी पलकों बिठा के लेके चलूं। सीरियसली। क्या बोले? बहुत मस्ती आ रही है तुझे, तेरी सारी मस्ती निकलने वाली है। आप कौन हो भाई? सूफी बाबा मलिंगा हूँ मैं। अच्छा अच्छा, वो पीरी दरगाह वाले? हाँ, मैं कभी दरगाहों पे पाया जाता हूँ तो कभी शमशान में पाया जाता हूँ और कभी कदाक कब्रिस्तान में भी पाया जाता हूँ। मेरे मालिक, ये सारी दुनिया, तेरी सारी दुनिया मेरी है। लेकिन बाबा, आप हमसे क्या चाहते हैं? मैं सिर्फ तुझे ये बताना चाहता हूँ
कि जिस कॉलोनी में तू रहता है ना, वहां कयामत आने वाली है। बहुत बड़ी कयामत आने वाली है, मुसीबत आने वाली है। बल्कि यूं समझ, मुसीबतों का पहाड़ टूटने वाला है। चारों तरफ लाशें ही लाशें, खून ही खून, खून ही खून होगा। ओ बाबा, ये फालतू की बकवास बंद करो अपनी। असमी भरभूति जी, आप मुंह नहीं लगी उनके। चलिए चलिए। मेरे बच्चे, मेरी बात पर यकीन कर, मैं सच कह रहा हूं। जिस मॉडर्न कॉलोनी में तू रहता है, वहां बहुत बड़ी विपदा आने वाली है, विपदा आने वाली है। मैं आपकी बातें यकीन क्यों करूं? कि आप नॉस्ट्रेडामस के पोते हैं या तोते हैं? क्या हैं आप? तू अपना कान यहां ला मेरे पास। मैं तेरे कान में कुछ कहना चाहता हूं, उसके बाद तो तुझे यकीन करना ही पड़ेगा। मम्मी! ये क्या हुआ भरभूति जी? भाभी जी, ये बाबा तो बहुत बहुत पहुंचे हुए। लेकिन अभय तो आप बहुत बुरा भला बोल रहे थे, विश्वास भी नहीं कर रहे थे। अचानक क्या हुआ? बेटा, मैं तेरे बारे में भी कुछ बताना चाहता हूं। ये ले, मेरे मालिक का करिश्मा देख, पढ़ ले इसे। ये ले बेटा। अभी जी क्या हुआ? बाबा जी तो सच्ची बहुत ही पहुंचे हुए हैं। वो तो हमारे बारे में बहुत ही बड़ा सीक्रेट बताए रहे। अभी जी वो सीक्रेट होता है, सीक्रेट। ऐसे ही पकड़े हैं। अब तो इनका बात मानना ही पड़ेगा। कैसे हो सकता है यार? अरे हल थोड़ी होती है यार, इनकी बात भी यकीन कैसे करें यार? बहुत झूठ बोल रहा है यार। बात सुनो इधर है, इधर बात सुनो। साइलेंस साइलेंस गाइस, चुप रहो सब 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 शांत रहो। विभू, अंगूरी जी, हम सब लोगों को ये नहीं पता चल पा रहा है कि आप दोनों ने हम सबको यहाँ इकट्ठा क्यों किया है। ये एक बहुत ही सीरियस बात है। वही पूछ रहे हैं, क्या सीरियस बात है? बात यह है कि हमारी मॉडर्न कॉलोनी पे मुसीबतों का पहाड़ टूटने वाला है। ये कोई बात हुई यार? पहाड़ भाई ऐसा क्या करना है? रियली? और ये खबर तुम्हें स्वयं भगवान ने आकर दी होगी। Shut up. दिया, ये हंसने का बात नहीं है। और अनीता जी, ये बात हमको बाबा मलिंगा बताए रहे। मलिंगा? ओह माय गॉड यार, ये मलिंगा कब से साधु बन गो? महिला जयवर्धने के संन्यास लेने के बाद। ठीक है टिल्लू, शांत रहो। कौन है ये मलिंगा? मेरे ख्याल से ना इसको बुलाना चाहिए और पुलिस के हवाले कर देना चाहिए। ऐसे लोग फ्रॉड होते हैं और लोगों को बेवकूफ बनाकर ना पैसे ऐंठते हैं। बट बाय द वे वो फ्रॉड नहीं है, बहुत ही भले आदमी हैं। और वो इतने भले हैं कि उन्होंने हमसे एक पैसा नहीं लिया। वो सिर्फ और सिर्फ इस मॉडर्न कॉलोनी का भला चाहते हैं। दैट्स व्हाट ही वांट्स, दैट्स इट। लेकिन वो हमारा भला क्यों चाहता है? हाँ मां साहब, जो सूफी होते हैं ना, उन्हें कोई लोभ लालच नहीं होता है। वो तो इस दुनिया को अपना घर समझते हैं, दुनिया में रहने वालों को अपना परिवार। चूस में भैया, हम पर कौन सी मुसीबतें आने वाली है बताओ जरा। कयामत आएगी, कयामत। खून की नदियां बहेंगी, लाशें गिरेंगी। जी यार एक मिनट भाई, एक मिनट। मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि इतनी बड़ी मुसीबतें हमारी कॉलोनी पे क्यों आएंगी? चाचा जी एक बात कहूँ, मुझे ये सिर्फ कोरी बकवास लग रही है। सही बताऊं, मैं इन सब बातों पे बिल्कुल विश्वास नहीं करता हूँ। हम भी थोड़ी ना मानते हैं, पता नहीं क्या बकवास कर रहा है ये। भाभी जी, हम भभूति जी के विषय में चंद शब्द कहना चाहेंगे। शौक से कहिए, he is all yours। क्या है कि खाली दिमाग जो है शैतान का घर होता है, जिसमें तरह तरह के विचार ऐसे उथल पुथल मचाते रहते हैं। अब ये ठहरे नल्ले। अब इनके पास कोनो काम धाम तो है नहीं,
है ना, इसलिए तरह तरह के किस्से कहानियां घट रहे हैं। शट अप, शट अप। कोई कहानियां किससे नहीं घट रहा हूं, मैं सही बता रहा हूं आपको। और माफ कीजिएगा, शायद आप भूल रहे हैं कि उस घटना में भाभी जी मेरे साथ थी, और जो मैंने महसूस किया, मैंने अनुभव किया, भाभी जी ने भी वही महसूस किया। भाभी जी बताइए। हाँ हाँ, वो बिल्कुल ठीक बोल रहे भरभूति जी। वो बाबा जी हमको बताए रहे ऐसा। अरे तुम चुप रहो, बता रहे भाभी जी। अरे वो तो तुम तो कोई भी पुड़िया तुम्हें थमा देता, तुम तुरंत लपक लेती हो। कुछ भी नहीं बोली, हमको ना पुड़िया बुड़िया लिए कई बार। हाँ, आप हमारी बात का टोस्ट काहे नहीं करते हैं? भाभी जी वो ट्रस्ट होता है। ऐसे ही पकड़े हैं। भाभी जिस आदमी को यकीन का मतलब ना मालूम हो, वो कैसे ट्रस्ट करेगा किसी पे। आई भाभी जी, यहां से कहीं दूर चलते हैं। कभी नहीं सुधरेगा। ऐसी जगह जहां पे लोग हमारी बात पे यकीन करें भाभी जी, प्लेस लाइक दैट। आप क्या बोले? माफ करना खजेड़ो, एक बात तुझसे कहना चाहता हूँ मैं। तूने इतने उल्टे सीधे ड्रामे किए कि तेरी बात पे यकीन करना ही मुश्किल है यार। सही कह रहा। तूने बिल्कुल ठीक कहा चाचा। मैं एक एरे गहरे नथु खेरे की बात पर विश्वास कर सकता हूँ, पर इस कमीने के बात पर मैं कभी विश्वास नहीं कर सकता हूँ। लेकिन इसकी बात पर विश्वास करना होगा। बाबा मलिंगा, ए मलिंगा, जो भी इस लड़के की बात पर विश्वास नहीं करेगा, मारे जाओगे सबके सब मारे जाओगे, बहुत मारे जाओगे। ठीक है, तुझे नहीं मरने दूंगा मैं। अरे शांत रहो। कितना शोर कर रहे? हाँ, तो आप हैं बाबा मलिंगा, जिन्होंने मेरे हस्बैंड को बेवकूफ बनाया है। लड़की, मैंने कोई डराया या धमकाया नहीं है। मैंने तो सिर्फ आगाह किया है। सुधर जाओ तुम सब, सुधर जाओ, मारे जाओगे, वरना सबके सब मारे जाओगे। अरे ऐसे कैसे मारे जाएंगे बाबा जी? माफ कीजिएगा, मैं पेशे से डॉक्टर जरूर हूँ, लेकिन मेरा जो घराना है ना, वो तांत्रिकों वाला है। वैसे आप ये बताइए, किस तरह की मुसीबत हमारी कॉलोनी पे आने वाली है? जैसे ये भूत प्रेत पिशाच, इस तरह की कोई मुसीबत आएगी, या कुदरतन जो नेचुरल मुसीबत होती वो आएगी? आप बताइए। क्या बात है। हाँ, सब लोग एक दूसरे का सर फोड़ेंगे, एक दूसरे को मारेंगे, एक दूसरे की बीवियों को लेके भाग जाएंगे। हाय दिया लड्डू के भैया, आप किसकी बीवी को लेके भागेंगे? यार मेरी तो बीवी ना है यार। ये बताइए, हम आपकी बात पे यकीन कर लेते हैं, लेकिन क्यों करें? आप हैं कहां के चड़ी मार, ये बताइए। मुझे तेरे कान में कुछ कहना है। क्या कहना है? तो सुन। इनकी बात पे विश्वास कर लो, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। अरे